एक लड़का जल्दी में चल रहा होता है और अचानक उसके हाथ से लैपटॉप गिरकर जमीन पर टूट जाता है। ओह नो! मेरा लैपटॉप टूट गया। अब क्या करूं? लड़का परेशान होकर एसएसपी टेक्नोलॉजी शॉप पर पहुंचता है। टेक्स्ट ऑन स्क्रीन ट्रस्टेड लैपटॉप रिपेयर एसएसपी टेक्नोलॉजी। रिपेयरिंग टेबल टेक्नीशियन काम करते हुए। टेक्नीशियन कहता है, चिंता मत करो, यहां हर लैपटॉप कम प्राइस में रिपेयर होता है। टेक्नीशियन प्रोफेशनली लैपटॉप रिपेयर करता है। टेक्स्ट क्विक सर्विस लो प्राइस बेस्ट क्वालिटी। लड़के को लैपटॉप वापस मिलता है, बिल्कुल नया जैसा। लड़के का खुश चेहरा और वाह, इतना बढ़िया काम और वो भी इतनी कम कीमत में। थैंक यू एसएसपी टेक्नोलॉजी। एसएसपी टेक्नोलॉजी लैपटॉप कंप्यूटर रिपेयर क्वालिटी यू कैन ट्रस्ट। रिफर्बिश्ड लैपटॉप डेस्कटॉप लो कॉस्ट।